हेलो फ्रेंड्स, हमारे चैनल पर आप लोगों का स्वागत है। आज इस वीडियो में हम बात करेंगे धनिया के स्वास्थ्यवर्धक फायदे व आयुर्वेदिक नुस्खों के बारे में। आप इस वीडियो को पूरा जरूर देखें। अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें ताकि लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए चलिए फ्रेंड्स वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले देखते हैं धनिया है क्या। साबुत धनिया का उपयोग रसोई घर में सुगंधित मसालों के रूप में किया जाता है। हरी धनिया का उपयोग सब्जियों को सुगंधित बनाने तथा भोज्य पदार्थों को सुंदर व रुचिकर बनाने व चटनी बनाने के लिए भी किया जाता है। धनिया को अंग्रेजी में कोरिएंडर कहते हैं। धनिया में बहुत सारी पौष्टिक तत्व औषधीय गुण मौजूद हैं। तो चलिए देखते हैं कौन से गुण मौजूद हैं। नंबर 1, पेशाब संबंधित समस्याओं को जड़ से खत्म करता है। धनिया पानी यूटीआई यानी यूरिनरी ट्रैक इन्फेक्शन जैसी बीमारियों को बिल्कुल जड़ से खत्म करता है। पेशाब का कम आना, पेशाब रुक रुक कराना, पेशाब करते हुए जलन होना जैसी बीमारियों को बिल्कुल जड़ से ख़त्म करता है। इसके लिए आपको 2 चम्मच धनिया को 1 गिलास पानी में भिगो कर रखना है और सुबह उसे छान कर पी लेना है। अगर दिक्कत ज़्यादा हो तो आप इसे 2 टाइम भी ले सकते हैं। आपको अपनी पेशाब की समस्या से छुटकारा मिलेगा। आप एक स्वस्थ और खुशहाल जीवन जी पाएंगे। नंबर 2, जोड़ों में दर्द से राहत दिलाता है। फ्रेंड्स, जोड़ों में दर्द अक्सर शरीर में गैस के बढ़ने के कारण होता है। कभी कभी बलगम की प्रकृति भी बढ़ जाती है। ऐसे में धनिया चूर्ण को शहद के साथ चाटना चाहिए। नंबर 3, गर्मी के कारण होने वाली खांसी को ठीक करता है। खांसी गले में छोटे छोटे दाने निकल आने के कारण बनती है या फिर बलगम अधिक बढ़ जाने के कारण होती है। शरीर में गर्मी अधिक बढ़ जाने के कारण होती है। ऐसे में साबुत धनिया को पानी में उबाल कर ठंडा कर लें, फिर उसमें थोड़ा सा शहद या पीसी हुई सौंठ मिलाकर पीना चाहिए। इससे बलगम ढीला पड़ जाता है और धीरे धीरे बाहर निकल जाता है तो खांसी कम हो। नंबर 4, तालू के छालों को ठीक करने का स्टिक रामबाण घरेलू उपाय है। फ्रेंड्स, मुंह के तालू में छाले आंतों की गर्मी से निकल जाते हैं। ऐसे में रोगी को किसी भी प्रकार का भोजन करना मुश्किल होता है। इसके लिए धनिया पानी के कुल्ले करने चाहिए। 50 ग्राम धनिया को 2 लीटर पानी में उबाल लें। इसके बाद इसे ठंडा करके दिन में 2 से 3 बार कुल्ला करने से काफ़ी आराम मिलता है। धनिया के पानी में ग्लिसरीन मिलाकर फुरेरी से तालू पर लगाना चाहिए। कुछ देर बाद लार टपकना लेनी चाहिए। रोगी के छाले तीसरे दिन सूखने लगेंगे। नंबर 5, चेहरे के झाइयों को ठीक करने में धनिया काफ़ी मददगार साबित होता है। फ्रेंड्स, कई बार चेहरे पर झाइयाँ गर्मी के कारण पड़ जाती हैं। कभी कभी खून में रोग उत्पन्न हो जाने के कारण भी ऐसा होता है। इसके लिए सुबह शाम धनिया के कुछ दाने मुंह में डालकर चबाने चाहिए। रस को गले के नीचे उतारकर छूंछ को थूक देना चाहिए। धनिया में पोटेशियम तथा लवण की मात्रा अधिक होती है जिससे झाइयाँ दूर होती है। रात को धनिया के पानी में अदरक का रस मिलाकर मुंह पर लगाना चाहिए। धीरे धीरे त्वचा के सभी रोग नष्ट हो जाएंगे। तो फ्रेंड्स, ऐसी वीडियो को देखने के लिए चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इसका फ़ायदा उठा सकें। थैंक्स फॉर वॉचिंग माई वीडियो। बाय बाय, टेक केयर। जय हिंद, जय भारत।